A gun shoot from a .22 rimfire rifle has an intensity of about I equal to 2.5 multiplied 10 power 13 I naught. Do we need to wear air protection considering that prolonged exposure, the sound above 85 decibel can cause hearing damage or loss? यहाँ पर हमारे पास न्यूमेरिकल नंबर 3 में इंटेंसिटी आई इक्वल टू 2.5 मल्टीप्लाई 10 पावर 13 आई नॉट है। सेल्फ इंटेंसिटी लेवल लिमिट है 85 डिसिबल और रिक्वायर्ड इंटेंसिटी लेवल डिसिबल मालूम करना है। डू वी नीड वेयर एयर प्रोटेक्शन। इंटेंसिटी सोल्यूशन है इसके। इंटेंसिटी लेवल हमारे पास डेल्टा बी इज 10 log ऑफ आई और आई नॉट 2.5 मल्टीप्लाई 10 पावर 13 आई नॉट डिवाइड बाई आई नॉट। डेल्टा बी इज इक्वल टू डेल्टा बीटा इज इक्वल टू 10 log ऑफ 2.5 मल्टीप्लाई 10 पावर 13। तो log मल्टीप्लिकेशन में है तो log ऑफ 2.5 प्लस log ऑफ 10 पावर 13 पावर में 13 log ऑफ 10 आ जाएगा तो 0.3979 प्लस 13 इन दोनों को प्लस किया तो 13.39979 तो decibel 133.97 तो decibel is equal to 134 decibel. Since safe intensity level limit is 85 decibel, this 134 decibel is too greater. Therefore, we need to wear air protection. Thank you.